तो भाई घूमते फिरते हम लोग पहुँचे महुना के चौराहे पे, जो कि इंदौर में। हमको चल रही थी भाई खांसी, और अंकल की दुकान पे मिलता है खांसी वाला पान। अंकल ने पान के पत्ते लिए और बारीक बारीक काट के पान के ऊपर लगा दे। इसके ऊपर पहले से कत्था लगा हुआ था। फिर अंकल ने निकाली अपनी तिजोरी, तो तिजोरी में रखे थे भाई बहुत सारे डब्बे, और अंकल ने इसके अंदर से कम 7 से 8 प्रकार के मसाले, या कि जो कि आप बोल सकते हो कि पाउडर डला हुआ पाउडर था। तो भाई अंकल ने बहुत सारे प्रकार के इसमें पाउडर डाले हैं। ऐड करे जा रहे करे जा रहे करे जा रहे। मैं देख के घन चक्कर हो गया कि भाई ये क्या डाले यार अंकल। फिर अंकल ने आखिरी में डाला कुछ ऐसा, ये देखो। अब अंकल थोड़ा सा लेंगे शरबत और लगा दिया लौंग के ऊपर, और लौंग को अंकल जमा देंगे बिल्कुल एकदम प्यार मोहब्बत से, नज़ाकत से, आप लोग देख सकते हो। फिर अंकल ने इसमें डाली है भाई हल्की सी थोड़ी सी गुलकत और सुपारी, और अंकल ने लगा दी इसमें आग, और ये मेरी खांसी को बहा देगा। आप भी ट्राई करना।